वास्तविकता के साथ जागो। इस श्रापित दुनिया में चीजें ऐसे नहीं चलती जैसे आप चाहते हो। जितना तुम जियोगे उतना ही तुम्हें अंदाजा होगा कि जो चीज असलियत में है असल में वो है सिर्फ दर्द, तकलीफ और मायूसी। सुनो, इस दुनिया में तुम कहीं पर भी जाओ, जहां कहीं भी तुम्हें रोशनी मिले वहां पर तुम्हें अंधकार भी जरूर मिलेगा। और जब तक जीतने की उम्मीद है उस ख्याल को सच करने की इच्छा भी रहेगी। शांति के लिए स्वार्थी इच्छाएं युद्ध को जन्म देती हैं और प्यार की रक्षा करने के लिए नफरत का जन्म हो जाता है। ये सब एक बंधन जैसा है, एक रिश्ता जो अलग नहीं हो सकता। केवल विजेताओं की दुनिया, केवल शांति की दुनिया, एक दुनिया सिर्फ प्यार की। मैं निर्माण करूंगा ऐसी दुनिया का। मैं हूं उचिहा मादारा। This is way out of our league.